हेलो दोस्तों, एवरीवन, गुड मॉर्निंग टाइम प्लीज़। हम बहुत आज थक गए हैं, प्लीज़ हम आपको जितना बताएं उतना कम है। तो प्लीज़ आप हमारे लिए दुआ करें ताकि हम बहुत आसानी से इज़्ज़त के साथ अपने घरों की तरफ रवाना हो। और बाकी आप सबकी भाइयों की बहनों की दुआएं हैं। तो आज भी बड़े खुश होकर हम आए थे, हैप्पी होकर जा रहे हैं, अब हैप्पी होकर अपना घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। तो ये मेरा दोस्त है, गाड़ी निकाल रहा है। प्लीज़ हाँ जी सर, आप क्या कहना चाहेंगे आप अपने ऑडियंस से? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ऊँची ऊँची थोड़ा बोलना यार। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, आप सुनाओ। बस तेरे प्यार के बीच में खड़ा हूँ मैं काफ़ी देर से। प्यार कुड़ियां नाल हुंदा मुंडियां नाल हुंदा? यार प्यार प्यार ही ਹੁੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਓ ਨਾਲ, ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਿਆਰ मैं समझा दूसरे प्यार ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਪਿਆਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੱਕੀ ਵਿੱਚ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ इंसान ਨੂੰ। ठीक है जी। और फिर चलिए। लो जी, हम घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। तो बस दुआ कीजिएगा हम अमन और सलामती के साथ पहुंच जाए। ठीक है जी। ये देखिए आज भी हमारे लोग यही क्यों चले हैं घर? यार बाकी आज बड़ी मत मारती इन्होंने यार, क्योंकि गड्डी ऐसे थोड़ी नहीं चलाता कि एक दो मिनट वास्ते भी हैं। बस ज़ाहिर गल है, थानू पता है फिर काम तो काम ही है, वो तो करने ही करना है। बाकी दोस्तों, हम जितना भी काम करें, जितनी भी वर्किंग करें, हाँ। ये रब तआला की तरफ से हमें हिम्मत ताकत मिलती है। तो हम दिल लगाकर अपनी ईमानदारी के साथ काम कर रहे हैं। और इसमें कोई ऐसी हमारे अंदर कोई क्वालिटी या कला नहीं है कि जी हम बड़ा ये वो नहीं। ये आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों के प्यार से हम यहाँ पर आते जाते हैं और आपसे जुड़े हुए हैं। बस हमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी दुआओं की ज़रूरत है। ऐसा ही है सर? हाँ जी, हाँ। ठीक है जी। और बस आप हमारे लिए दुआ करें ताकि हमारी 1-2 बजे तक नींद का आगाज़ पूरा हो जाए, ताकि फिर हम एक नए सिरे से, एक नए अंदाज से अपनी वर्किंग पर पहुँचें। और प्लीज़ हमारी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे से कमेंट्स भेजें, ताकि हमें आपकी सपोर्ट की वजह से हम बहुत कुछ अपनी ज़िंदगी में करना चाहते हैं। अपने दोस्तों के लिए, अपने चाहने वालों के लिए, अपने तमाम ऑडियंस के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। फर्स्ट कि आपकी हमें सपोर्ट चाहिए। ऐसा ही है सर? ऐसे ही है, भाईजान ऊँचा तो बोले। ऐसे ही है। कहाँ से? कहाँ से? और कैसे होना चाहिए? ये देखें, आप आपको दिखाते हैं कितना खूबसूरत सीन मौसम बना हुआ है, कितना हसीन मंजर है। ठीक है जी। तो ये रब तआला का फजल है, उसकी करम नवाजी का फजल है। उन्हें वापस से आना है। हाँ, चलो तो इनको मार दिया। हम घूम रहे हैं बाइक पे, ठंडा मौसम है, बड़ा अच्छा माहौल बना हुआ है। वो भी मोटरसाइकिल के ऊपर जब ठंडी हवा लगती है तो फिर मौसम अच्छा लगता है। नहीं तो पैदल चलेंगे तो गर्मी का आलम अभी भी बहुत है, क्योंकि अगस्त का महीना है। सितंबर और अगस्त के महीने में आपको पता है गर्मी का आलम तो होता ही है, मगर अक्टूबर में जाके मौसम बेहतरीन होता है। क्यों सर, ऐसा ही है? ऐसे ही है। हाँ जी, ऐसा है। थोड़ा बोल रहा है। गला पाड़ लो। शुक्र है रब तआला का, बड़ा एहसान है जिसने बड़ा अच्छा माहौल हमें बख्शा हुआ है। हम इसी तरह हंसते खेलते हुए आते जाते हैं, बातचीत करते रहते हैं। और दोस्तों, आप सुनाए सब खैरियत हो? खैरियत से आप उम्मीद करते हैं रब तआला के ऊपर कि आप सब बेहतरीन से भी बेहतरीन होंगे, क्योंकि ये हमारे रब तआला का फजल, उसकी करम नवाजी का फजल है। ऐसा ही है सर? ऐसे ही है। एयरपोर्ट भी बहा दिया। ये देखें, हम आपको दिखाते हैं कितना हसीन, बहुत कितना हसीन माहौल है। ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਪਿੱਛੇ 뮤직 ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਹੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਨਾ, ਵੌਇਸ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ तो मेरी जान, मैं वीडियो सारी ठीक बना रहा ना, मगर वो ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਵੀਡੀਓ ਜਿੱਥੇ मैं अपना म्यूजिक लाना ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ मैं सिर्फ अपना यानी कि करना ਵਾ। ठीक है ना, जिथे सिर्फ म्यूजिक लाना है ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਣੀ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੈਂ ਕਰਦਾ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬੋਲ ਵੀ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ 뮤직 ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ म्यूजिक ਚੱਲਦਾ ਨਾ, ਸਿਰਫ ਉੱਥੇ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ म्यूजिक ਲਾਣਾ। ਮਗਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣਾ ਤਸਵੀਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਆਉਂਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਆਪਣੀ ਬਣਦੀ, ਜਿੱਥੇ यानी कि सड़कों वगैरह का काम दिखा रहा ना, मैं उत्थे म्यूजिक लाना। मैं बाकी तू देखता नहीं वीडियो? देखदा मैं वीडियो। कैसा यानी कि वीडियो बनती है। सही है, अल्लाह पाक बेहतर करेगा, आस्ता आस्ता होइएगा। आमीन आमीन आमीन। दोस्तों, ये देखिए मेरा कितना अच्छा दोस्त है, कितना प्यारा दोस्त है। ये रब तआला को याद करके कह रहा है कि आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। प्लीज़, हमें और कुछ नहीं आपसे चाहिए, सिर्फ आपकी फिंगर चाहिए कि बस आपने बटन दबाना है, लाइक करना, सब्सक्राइब करना है, अच्छे अच्छे से कमेंट्स भेजने हैं, शेयर करना है वीडियो को, ताकि आपकी सपोर्ट की वजह से हम ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में और अपनी लाइफ में और आपके बीच में रहते हुए अच्छे से अच्छे हम काम कर सकें। जी ऐसा ही है? जी जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऊँची तो बोलना याद, रही आवाज़ बहुत कट आ रही है।
ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕੰਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਹੀ। ਉਸ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਲਾਉਂਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਤੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ ਮੈਂ ਪਈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਤੇ ਰਿਹਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਵਿੱਚ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਯਾਰ ਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੋਨੋਂ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਲੱਗ ਰਹੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕਹਿ ਮੈਂ ਰਿਹਾ। ਉੱਥੇ ਲਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਸਿਰਫ ਹਲਕਾ ਸਮ ਟਾਈਮ ਇੰਜ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਹਲਕਾ ਹੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਲਾ ਦੇਣਾ। ਮਗਰ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੋ ਵੀ वर्किंग तो हो ही ना। तू दस ਸ਼ੁਕਰ ਮਾਲਕ ਦਾ ਹੈ। और कोई नवी ताज़ी? ਬਸ ਸ਼ੁਕਰ ਹੁਣ ਚਲੀਏ ਘਰ। तो दोस्तों हम अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं, तो प्लीज़ हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हम इसी तरह आपके साथ जुड़े रहें, बने रहें और हमारी नई से नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो प्लीज़ आपकी सपोर्ट की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है जी। खुश रहें, आज़ाद रहें और आबाद रहें। रब तआला के फजल करम से हमारी दुआ है कि आप हैप्पी रहें अपनी अपनी ज़िंदगी के बीच में। तो दोस्तों हम अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं, हम अपने घर के पास आ चुके हैं। तो प्लीज़ हमें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और हम अपनी तरफ से अपने तमाम दोस्तों की तरफ से अपनी मोहब्बत की तरफ से हम आप सबको खुदा हाफिज़ कहते हैं और गॉड ब्लेस यू। आप जहाँ कहीं भी हैं सलामती से अमन से रहें और खुशहाल रहें, ठीक है जी। हमारी तरफ से हमारे तमाम दोस्तों की तरफ से आप सबको खुदा हाफिज़। ये देखिए।